So a very good morning to everyone present here. On behalf of Faculty of Education and Law and Institutes Innovation Council, Rabindranath Tagore University, I warmly hearty welcome to each one of you in our session, How to Plan for Startups Legal and Ethical Steps. I also welcome all the members of IIC, aren't you present here? And I also take this privilege to warmly welcome our today's speaker, Dr. Raghuveer Singh Chauhan ji. Dr. Raghuveer Singh, before starting, I think, as I've already said, that a very heavy profile is here, so I have to go through that. Welcome, sir. Before starting, I would like to give a brief of Dr. Raghuveer Singh Chauhan, sir. He holds a bachelor degree in science and has completed his master's as well as doctoral in management, that is entrepreneurship and entrepreneurship education. And he has also qualified NET, and he is a member of editorial advisory board of the book series by IGI Global named Advances in Digital Crime Forensics and Cyber Terrorism. He has more than 6 years of corporate experience and in Fortune 500 Indian conglomerate. During that phase, he has also qualified the series auditor, lead auditor course for quality management services conducted by the Lords Register Quality Assurance and certified by the International Register of Certified Auditors, that is IRCA. He has also successfully completed Environmental Management City System internal auditing course conducted by LRQA for ISO system requirements. It's a very heavy and long profile, but I would like to give a main more things in this, that he has an experience of corporate as well as education sector. He has taught UGC as well as PG students also, UG students and PG students also at the Department of Criminology and Police Studies, Sardar Patel University of Police, Security and Criminal Justice, Jodhpur. And he has also taught in Faculty of Management Studies, Basanthali Vidyapeeth, Rajasthan. During his association with Basanthali Vidyapeeth, he has taught 3,343 students of UG and PG students in 3.5 years. A very large number of students in 3.5 years. He was also associated with Atal Incubation Center, Basanthali Vidyapeeth. He has shouldered the departmental responsibility for mapping at an attainment assessment of COPO-PSO. That is, we all know the course outcome, program outcome, and program specific outcome, which NEC requires. Before his NEC inspection, a collective team work with him at institutional level he has done. Needless to share that by a wonderful teamwork at multiple levels, Basanthali Vidyapeeth was accredited with NEC A++ in March 2020 with his collective teamwork. By promoting productive entrepreneurship amongst human capital through education, Dr. Raghuveer Singh Chauhan sir aims to magnify that sustainability-oriented inputs. Currently, he's also working on his startups and further research. And he has many research papers also in his with him in Scopus, Paratext, and IGI Global. Many papers he has published. So I welcome you, sir, and I would like you to request, okay, please, it's over to you. Please start the session. That is how to plan for startup legal and ethical steps. Welcome, sir. It's over to you, Raghuveer Singh, sir. Thank you, Naishi Zameer, ma'am. Correct me if I'm wrong in pronunciation. Naish, ma'am. Yes, right, ma'am. Yes. First of all, I'll thank Dr. Deepak, sir. He had been a wonderful cooperative person all my association, all throughout my association at Banasthali also, and at NEN also. So I thank Dr. Deepak ji for this opportunity to interact with the students at Rabindranath Tagore University. I can see see the screen on Dr. Kiran Mishra ji is also there. So all the team members, Naish ma'am, Deepika, Deepak sir, and all those team behind the scene who are contributing to the
this wonderful educational venture activity for students and budding entrepreneur. And with that, I start and take your permission to start this session. And I can see there are approximately 106 participants. Okay, so we'll start with on the topic startups, legal and ethical steps. But before that, I just need can I like question and chat box? Okay, that is how. Okay, that is how I see that interaction. So first of all, yes, okay. I hope my screen is visible. Screen is visible, right? Yes, sir. It's visible. Okay. So let's start. First of all, may I ask how many of you students are like 100 plus students are there? What is the percentage of like students who are at the idea stage or at advanced stage or prototype stage? Just write idea if you are at the idea stage only. Just type I, all the participants, students like. Type I if you are at idea stage. Type P if you are at prototype stage. So that will give me a reflection. Macho, aap, yes, I, Shubhendu, yes. Aap, I, okay. Idea. Anyone at prototype stage or aage ki stage ke liye hai koi? Dekhe, isse mujhe thoda sa idea aa jayega. अपन पार्टिसिपेटिव करेंगे, अदरवाइज तो थोड़ा समझ में नहीं आएगा कि हम किन से बात कर रहे हैं, किन लेवल पे बात कर रहे हैं. और जो जब लीगल की बात आती है, वी कैन देयर इज वी आर इन 21st सेंचुरी. आप एक घंटा डालेंगे, मेरे सामने 114 घंटे हैं. 114 स्टूडेंट इंटू 1 आवर्स, 114 आवर्स, राइट. अब 114 घंटे किसको जरूरत है? सारा ज्ञान गूगल पे अवेलेबल है. आपको स्टार्टअप कैसे करना है, गवर्नमेंट ने भी बहुत अच्छे अच्छे किए हैं. तो अपन इस एक घंटे के साथ में कैसे जस्टिस कर सकते हैं, वो हमारा प्राइम टारगेट रहना चाहिए. और वो हम पता चलेगा, यस, मैक्सिमम ऑफ यू दोज यू आर एट आइडिया स्टेज ओनली. किसी ने प्रोटोटाइप वगैरह या और आगे की लेवल नहीं है. ओके, कोई लॉ स्टूडेंट है? Anyone from law background, commerce background, you can write. Sir, law. I would like to interrupt. Yeah, sorry, yeah, for please. Interrupting, but there are students of management as well, law, education, commerce, all the students are there. Okay, mixed students. Okay, yeah, ठीक है. Okay, चलिए मैं ज्यादा टाइम नहीं डालूंगा. जैसा आपको स्क्रीन में दिख रहा है, मैंने काफी सारी ये अलग अलग पावर बैंक्स बना के रखे हैं. जिस भी दिशा में हमारा इंटरेस्ट जाएगा, हम उस दिशा में चलते रहेंगे. पर ब्रॉडली स्पीकिंग Broadly speaking, मैंने इस इंटरेक्शन को इस तरीके से फोकस किया है. जस्ट मैं मेरी स्क्रीन को ये ओके जस्ट व्हाट इज अ स्टार्टअप बेसिकली. इफ वी नो एनी एंड इफ यू हैव एनी आइडिया व्हाट इज अ स्टार्टअप बेसिकली. स्टार्टअप है क्या, होता क्या है, और क्यों हमको एथिकल और लीगल दिशाओं के बारे में स्टेप बाय स्टेप, क्या कोई स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता भी है कि ये चार स्टेप फॉलो कर लीजिए, फला गवर्नमेंट ने कहा है कि ये चार स्टेप यूज कीजिए एंड दैट विल वर्क वंडर, क्या ऐसा है? या अगर नहीं है तो हम अपना कैसे इस दिशा में अगले 25 से 30 मिनट में इस चीज को स्ट्रीमलाइन करके कुछ ऐसा प्रोडक्टिव आउटपुट लेके जाएं जिससे हमारे पास में एक लॉजिकल फ्रेमवर्क रहे कि जब भी जीवन में लीगल स्टेप्स की बात आएगी या एथिकल फ्रेमवर्क निकालने की बात आएगी स्टार्टअप से रिलेटेड, तो हम एक अच्छी पोजीशन पे हैं इसको स्ट्रीमलाइन करने के लिए. माय फर्स्ट क्वेश्चन, आई रिपीट, स्टार्टअप है क्या और क्या लीगल स्टेप्स और प्रोसीजर्स, क्या कुछ स्टेप्स बनाए जा सकते हैं या कुछ है? किसी के पास कुछ आइडिया है? यू जस्ट अनम्यूट और यू टाइप. आई एम क्वाइट ऑन माय चैट. नहीं, ओके, चलिए. लाइट नहीं है अनम्यूट करने का. ओके. क्वेरी ले लेंगे, जो भी क्वेरीज होंगी वी कैन गेट एट द एंड ऑफ द सेशन. ठीक है. थैंक यू सर. सो इट विल बी वन वे डायरेक्शन, वन डायरेक्शनल. तो मैं ज्यादातर क्लासेस के अंदर स्टूडेंट्स एवरीवन, मैं ज्यादातर क्लासेस के अंदर क्वेश्चंस प्रोवोक करने की कोशिश करता हूँ कि क्लास के अंदर हम मैक्सिमम क्वेश्चंस का टेम्परेचर ऐड करें ताकि क्लास से बाहर निकलते टाइम हमारे पास जो पहले क्वेश्चंस थे वो और ज्यादा डीपन हो जाए, हम और ज्यादा क्वेस्ट और जिज्ञासा के साथ आगे बढ़े. तो मैं इसी स्टाइल से डिस्कशन को आगे बढ़ाऊंगा और इसको नेविगेट करते चलेंगे. टाइम के बारे में मुझे प्लीज बता दीजिएगा, मैं
कुछ ओके नहीं तो स्टार्टअप्स है क्या? स्टार्टअप एक स्केलेबल टेम्प्रेरी ऑर्गेनाइजेशन, एक पहली बात स्टार्टअप एक टेम्प्रेरी ऑर्गेनाइजेशन है। वो टेम्प्रेरी ऑर्गेनाइजेशन हम किस लिए बनाते हैं? वो टेम्प्रेरी ऑर्गेनाइजेशन हम बनाते हैं एक सर्च के लिए। वो सर्च किस चीज की है? वो सर्च है एक स्केलेबल बिजनेस मॉडल को ढूंढने की। जब स्केलेबल बिजनेस मॉडल को ढूंढने के लिए हम एक सर्च कर रहे हैं, हमें कई बार कई एंगल्स में चीजों को रिइटरेट, रिवाइज, रीशेप करना पड़ता है। तो यहां पे हमें लीगल स्टेप्स और एथिकल स्टेप्स, यस लीगल जंगल बहुत इंपॉर्टेंट है। लीगल स्टेप्स में इसकी इसके फॉरेस्ट में डिटेल में हम सारी, वी कैन नॉट बी अ चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्स्ट एंड स्टार्टअप लेटर ऑन। वी कैन नॉट बी अ मैनेजमेंट ग्रेजुएट फर्स्ट। इवन यू हैव सीन मल्टीपल एग्जांपल्स ऑफ दोज हु डोंट हैव एनी फॉर्मल डिग्रीज बट दे आर वेरी, दे आर रनिंग वेंचर्स वेरी गुड and not just small ventures related to like which do not need high qualification, but there are people who are running organizations related to technical fields. So aisa kya important input hai, kya aisa framework banaya ja sakta hai hum is cheez ke liye with this in mind that jo bhi legal aspects hain, legal aspects ka jo hame nahi pata ki प्राइमरी स्टेप्स पे हमें सोल प्रोप्राइटरशिप कंपनी बनानी है, सोल प्रोप्राइटरशिप होती क्या है वो भी हमें नहीं पता, हमें पार्टनरशिप के साथ करना है, हमें अपना खुद का प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट कर देना है, प्राइवेट कंपनी स्टार्ट करनी है या ऑनलाइन बिजनेस करना है, हमें उन सारी चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। लेकिन इस क्लास के बाद में हमारे पास एक फ्रेमवर्क होना चाहिए जिससे जब भी हमें जिस दिशा में नेविगेट करना है उस दिशा में नेविगेट करने की एक स्ट्रैटेजी बनाएं, उसका लॉजिकल फ्रेमवर्क बना लें। और उसके लिए ज़्यादा इंफॉर्मेशन लोड किए बिना हम लीगल प्लेटफॉर्म, जो आपको यहाँ पे मैंने एक ग्राफ बनाने की कोशिश की है कि सिंपल लीगल की कॉम्प्लेक्सिटी का सिंपलेस्ट जो फॉर्म है उसमें भी लीगल एलिमेंट्स इन्वॉल्व रहेंगे। सपोज आप एक स्टार्ट करते हैं एक ऑर्गेनाइजेशन जिसमें मिनिमम नंबर ऑफ लीगल कॉम्प्लेक्सिटीज इन्वॉल्व है, आपको कोई लीगल अप्रूवल की भी जरूरत नहीं है, आपको किसी गवर्नमेंट परमिशंस की भी जरूरत नहीं है, लेकिन और यस कोई स्पेशल, आप जैसे सीधे ऑनलाइन गए, आपने वेबसाइट होस्ट करी, वहां पे सर्वर डोमेन वगैरह में रजिस्टर कराया, आपने वेबसाइट स्टार्ट करी और आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, मे बी रिलेटेड टू आप वीडियो कंटेंट बना के प्रोडक्ट या मार्केट में कोई सोल्यूशन ऑफर कर रहे हैं या आप कोई ई कॉमर्स बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, जो भी डिटेल है आपके पास में उस मिनिमम कॉम्प्लेक्सिटी के वाले फंक्शन से लेके हाईएस्ट कॉम्प्लेक्सिटी वाले फंक्शन तक आपको लीगल में एक फ्रेमवर्क बनाना पड़ेगा। एक फ्रेमवर्क एक आपके पास में ऐसा होना चाहिए जिससे आप समझें कि एटलीस्ट ह्यूमन विजडम आपकी इतनी हो कि आप समझ सकें कि यस मेरा जो लीगल एडवाइजर है वो मुझे सही गाइड कर रहा है, नहीं मुझे लीगल एडवाइजर से क्या निकालना है। अगर आप सही चीजें एड्रेस करेंगे तो आप नॉट जस्ट फिजिकल इंटरेक्शन, आप ऑनलाइन रिसोर्सेज को भी अच्छे तरीके से यूज करके आप अपना इकोनोमाइज करेंगे अपने एफर्ट्स। और उसके लिए एक एग्जाम्पल देते हैं कि लीगल कॉम्प्लेक्सिटी का मिनिमम वाला एग्जाम्पल भी लें। अगर आप ऑनलाइन वेबसाइट से भी स्टार्ट करते हैं उसमें भी आपको वेबसाइट पे अगर आपने, आपको लॉ का नॉलेज नहीं है सपोज, और आपने कोई इमेज कहीं से ली है तो उसमें कॉपीराइट इश्यूज हो सकते हैं। आप कोई सेलिंग कर रहे हैं, आपने कुछ बेचा और आपको उसमें प्रॉफिट आ रहा है तो आपके टैक्स वाले इम्प्लीकेशन आ सकते हैं। आप किसी चीज को आप एटलीस्ट अगर आप मिनिमम लीगल एप्लीकेशन वाले फ्रेमवर्क प्लेटफॉर्म पे भी आपका स्टार्टअप है, आपका आइडिया है, उसमें भी आप अपने प्रोडक्ट जो ऑफर कर रहे हैं उस टाइम आपको ये मालूम होना चाहिए कि कैसे कैसे आप किन किन दिशाओं से आप लीगल सूप के अंदर आप को ध्यान रखना है जिन चीजों का, बिकॉज रिफंड पॉलिसी इफ एप्लीकेबल, कैसे आपका प्रोडक्ट कोई खरीदेगा तो उसका यूजेज से रिलेटेड डायरेक्शंस, तो इस लेवल की ब्रॉड हमें लीगल डायरेक्शन की एक रिक्वायरमेंट है अंडरस्टैंडिंग की, उस अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने का फ्रेमवर्क। सेकंड पार्ट आता है एथिकल फ्रेमवर्क, एथिकल फ्रेमवर्क को हमें क्यों समझना है और एथिकल फ्रेमवर्क के अंदर भी क्या हमें कुछ सिंपल से लेके कॉम्प्लेक्स दिशा में जाने के लिए क्या कोई फ्रेमवर्क है जो हम
यूज कर सकते हैं, जिसको बार बार इटिरेट करके, जिसके ऊपर बार बार हम सोच के हम आगे बढ़े, जो थ्रू आउट आर जर्नी एज एन एंटरप्रेन्योर वी जस्ट decipher what is ethical and mind it, ethics is not just a small word ki bhaiya ye morality ya ethics, again morality and ethics both are different terms and uske detail mein bhi hum jayenge, par kya startup ke context mein kya hum isko ethics ko kahin use karte hain, kya hum morality ke part ko kahin pe dekhte hain, aur third part hai ki theek hai hum कॉम्प्लेक्सिटी से सिंप्लिसिटी से कॉम्प्लेक्सिटी में लीगल पार्ट को कैसे एड्रेस करते हैं वो एक पार्ट, एथिकल पार्ट को कैसे एड्रेस करते हैं वो दूसरा पार्ट, हमें एज अ स्टार्टअप क्या क्या चीजें यूनिक आ सकती हैं और उसके लिए हम क्या क्या बेसिक मेजर्स ले सकते हैं, इन तीन ब्रॉड कैटेगरीज पे अभी 15 मिनट हो चुके हैं, अगले आधे घंटे के अंदर मैं इन तीन चीजों के ऊपर ब्रॉडली डिस्कस करूंगा। अगर आपका कोई इनपुट है, मुझे चैट में दिख रहा है, नहीं, ओके ओके, एक इनपुट मुझे यहाँ पे याद आ रहा है कि दो एग्जांपल्स हैं होम जॉय और ब्लू केप के, एक इंडियन और एक इंटरनेशनल। आप लोगों ने सुना होगा कि एक फेमस कोटेशन है कि इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो एक्सक्यूज। आप किसी भी दिशा में रहे, किसी भी देश में रहे, आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप अगर उस जगह के लॉ को आप acquainted नहीं है तो आपका that do not qualify you to do something wrong। आप ये नहीं कह सकते कि मुझे नहीं पता था कि ये law ऐसे होता है इसलिए मैंने ये act किया, right? तो law एक ऐसा field है जहां पे आपकी responsibility के आप अपनी awareness बढ़ाएं। तो इस context में just a minute, ये स्पेक्ट्रम मैं ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूं कि आप जब मिनिमम कॉम्प्लेक्सिटी वाले फ्रेमवर्क में भी जाएंगे जहां पे आपको लीगल गाइडेंस अप्रूवल परमिशन की नहीं जरूरत है, वहां पे भी लॉ का आपका मिनिमम इंटरफेस इतना तो होगा। तो जहां पे कॉम्प्लेक्स वाले फ्रेमवर्क्स हैं वहां पे इस मिनिमम कॉम्प्लेक्सिटी से हायर कॉम्प्लेक्सिटी ऑर्डर के लिए हम क्या अपने एक लॉजिकल फ्रेमवर्क बना सकते हैं, इस बारे में सबसे पहले हम लीगल और एथिकल फ्रेमवर्क से रिलेटेड मिथ बस्टिंग की एक एक्सरसाइज करते हैं। और उस मिथ बस्टिंग की एक्सरसाइजेस के लिए मैं आपसे कुछ चैट में चैट दीपक सर आई होप चैट इज म्यूटेड ना चैट आप क्वेश्चन आंसर्स भी सर इफ एनी इमेज इज यूज ऑन वेबसाइट बट दे आर नॉट गेरिंग एनी मॉनिटरी बेनिफिट इन दैट केस ऑल्सो कॉपीराइट इश्यू विल बी देयर। यस यस किरणदीप आपने अच्छा क्वेश्चन पूछा कि अगर कोई इमेज उसमें आप मेरी इमेज यूज करके किसी भी जगह आप एडवर्टीजमेंट में यूज करते हैं और आप उससे मॉनेटरी बेनिफिट नहीं भी लेते हैं बट यस आपने मेरी इमेज मेरी परमिशन के बिना यूज करी है, आपकी वेबसाइट पे है वो वेब इमेज तो इसका मतलब आप क्लेम कर रहे हैं कि वो इमेज आपकी है, दो उस पे कॉपीराइट। इससे बचने के भी रास्ते हैं कुछ, मैं एक बार आपको अपन ऑनलाइन ये क्वेश्चन जब प्रैक्टिस लास्ट के 15 मिनट्स रहेंगे ना जिसमें अपन थोड़ी सी प्रैक्टिस भी करेंगे, देखेंगे कि कैसे कैसी चीज है, जैसे अपन ऑनलाइन साइड में हम गूगल पे एक्सप्लोर करने शुरू करेंगे। पर अभी के लिए एक इम्पॉर्टेंट इनपुट कि आप जब इमेज निकालते हैं तो आप उसमें गूगल पे जब इमेजेस सर्च करते हैं तो उसमें जो परमिशन वाली है रीयूज के लिए परमिशन दी हुई है जिन इमेजेस को कोशिश करें वो ही यूज करें। सेकेंड और एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट और आता है कि आजकल कुछ जैसे पिक्साबे और ऐसे कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जो आपको ऑलरेडी वो फ्री इमेजेस ही प्रोवाइड करा रहे हैं। ये भी इसके आसपास भी लोगों ने वेंचर स्टार्ट कर लिए हैं कि लोगों की जहाँ पे भी प्रॉब्लम है कि लोगों को इमेज रिलेटेड प्रॉब्लम है, अच्छी इमेजेस नहीं मिल रही उनको बिना लाइसेंस फ्री यूज करने के लिए, उसके आसपास भी स्टार्टअप्स हो चुके हैं। आप यूट्यूब पे ओपन करेंगे हाउ टू आइडेंटिफाई फ्री इमेजेस फॉर वेबसाइट और फॉर योर स्टार्टअप, वहां पे आपको काफी सारे अच्छे ऑप्शंस मिल जाएंगे। और यहाँ से हमको एक पहला स्टेप मिलता है कि कैसे एक फ्रेमवर्क में पहला स्टेप क्या है कि हमें अपना इग्नोरेंस कैसे हटाने के लिए कहाँ कहाँ से टूल्स निकल सकते हैं। टूल्स आसपास में आएंगे पर क्वेश्चन अच्छा होना चाहिए, क्वेश्चन राइट होना चाहिए। जैसे अभी किरणदीप ने पूछा कि इमेजेस पे कॉम्प्लेक्सिटी आ सकती है, इमेजेस में लीगल एस्पेक्ट आ सकता है, डेफिनेटली आ सकता है, इमेजेस में आ सकता है, किसी हो सकता है
यस नॉट इमेजेस से रिलेटेड नहीं, प्रोडक्ट से रिलेटेड भी आ सकता है राइट right? आपने स्पूरियस प्रोडक्ट्स देखे होंगे, रिबोक का रिबुक करके मार्केट में बेचते हैं राइट right? वो एस्टैब्लिश ब्रांड है, उसका नाम में थोड़ा सा फेरबदल करके कोई मार्केट में बेच रहा है, अगेन इसमें लीगल इम्प्लीकेशन आ सकती है क्योंकि एक ने तो ब्रांड एस्टैब्लिश किया है, वो एस्टैब्लिश ब्रांड है, ज्यादातर कस्टमर्स उसके साइन लोगो कलर्स फीचर्स देख के उससे पर्टिकुलर क्वालिटी एक्सपेक्ट कर रहे हैं और वही ब्रांड इमेज एस्टैब्लिश ब्रांड इमेज का फायदा लेके कोई और उसको राइड करने की कोशिश कर रहा है राइट right? तो अभी मैं एक यस इसी तरह से आप क्वेश्चन से इंटरेक्शन रखिए, मैं आपसे एक छोटा सा फ्रेमवर्क कोशिश करूंगा इसमें आपसे इंटरेस्ट डराइव करें इस कॉन्टेक्स्ट पे कि लीगल और एथिकल इस डिस्कशन को ले जाते टाइम आपके कुछ दिमाग में एग्जांपल्स आ रहे होंगे, कुछ चीजें एथिकल होती हैं लीगल, स्टार्टअप के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं याद रखिए, स्टार्टअप के कॉन्टेक्स्ट में हम ज्यादातर स्टूडेंट्स आप लोग आइडिया स्टेज पे हैं, तो आपके आइडियाज किस फ्रेमवर्क में है उसके लिए समझने के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि चीजों का लीगल होना और एथिकल होना, लीगल होना, लीगल ना होना और एथिकल होना, ये फ्रेमवर्क के ऊपर पूरा समाज का निर्धारण राइट फ्रेमवर्क बना रहता है राइट। हम समाज में कोई ऐसी चीज, कोई एग्जाम्पल आ रहा है आपके दिमाग में जो चीज लीगल है और एथिकल है? एजुकेशन राइट एग्जाम्पल। कोई ऐसी चीज जो लीगल नहीं है और एथिकल है? या वाइस वर्सा, जो अनएथिकल है और इलीगल है, चारों फ्रेमवर्क है लीगल प्लस एथिकल। कोई ऐसी चीज जो लीगल भी है और इलीगल भी है स्टार्टअप्स के कॉन्टेक्स्ट में, बिजनेस के कॉन्टेक्स्ट में, बिजनेस के कॉन्टेक्स्ट में? आप लोग चैट में या क्वेश्चन में जो भी ऑप्शन आपके पास में है उसको यूज कर सकते हैं। बिजनेस वर्ड के कॉन्टेक्स्ट में हम क्या इस चीज को देख सकते हैं? कोई चीज जो लीगल है एथिकल है? डेफिनेटली मैक्सिमम चीजें जो लीगल है और एथिकल है सारे बिजनेस उसी में ऑपरेट कर रहे हैं। कोई चीज लीगल है और इलीगल भी है बिजनेस वर्ड के कॉन्टेक्स्ट में? राजस्थान और कुछ स्टेट्स में कुछ प्रोडक्ट्स, जैसे गुजरात और कुछ स्टेट्स में लिकर इलीगल है, कंज्यूम करना बेचना खरीदना इलीगल है, और कोई दूसरे स्टेट में लीगल है। बिजनेस से रिलेटेड की बात हुई। एथिकल और अनएथिकल, अगेन एथिक्स एज अ सब्जेक्टिव कॉन्टेक्स्ट एंड इट्स अ डीपर कॉन्टेक्स्ट। एथिक्स क्या होता है? एनी गेस? नहीं? यस चैट में किसी ने कुछ लिखा, कैसीनो ओके यस जुआ यस। एथिक्स क्या है वैसे, बेसिकली एथिक्स क्या है, मॉरल्स क्या है, और इससे रिलेटेड हम स्टार्टअप्स के लिटरेचर में हम ऐसी क्या चीज पढ़ते हैं? कोई टर्म याद आ रही है आपको? अब हम इस दिशा में थोड़ा सा जल्दी फास्ट नेविगेट करेंगे और मैं तीन छोटी स्टोरी स्टार्ट करूंगा जो एथिक्स और ज्यादा इंटरेस्ट है तो आपको मैं माइकल सैंडल जो फेमस हार्वर्ड लॉ स्कूल के एथिक्स के प्रोफेसर हैं उनके यूट्यूब पे वीडियोस भी हैं काफी, तो उसमें आप डिटेल में देख लें। तीन छोटी स्टोरीज से मैं बताता हूँ कि एथिक्स मॉरल्स और वैल्यूज क्या है राइट, छोटे छोटे इनपुट से इनकी डेफिनेशंस यस आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं कहीं पे भी, और ये नए वर्ड्स नहीं है, आप लोगों ने कई बार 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 सोचा होगा ये मॉरल है इमोरल है, कैसीनो जैसे किसी ने लिखा, किसी ने कोई कुछ चीजें टबाको ओके ओके, कुछ जगह पे लीगल कुछ यस सिगरेट्स एंड ऑल राइट, कुछ जगह पे देखिए ब्रॉड अंदर जाने की जगह आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। एक है, एक फ्रेमवर्क है जो ब्रिक है, बाकी दोनों है दीवारें बनी हुई राइट। एक तो एक इनपुट, अब आप खुद डिसाइड कीजिएगा इनमें से कौन सी, एथिक्स कौन सा है, मॉरल कौन सा है, वैल्यूज कौन सा है, और यस ये होमवर्क ले लीजिएगा आप, इसको डीपर क्वेश्चन ले जाके इसको एक्सप्लोर कीजिएगा कि क्या चीज, तब वहां से बात आएगी मॉरल और इमोरल की बात। एक बिल्डिंग ब्लॉक है जो आपके ह्यूमन ब्रेन के अंदर ऑलरेडी अंदर है राइट, वो हर इंडिविजुअल इंसान के पास है, कुछ उन बिल्डिंग ब्लॉक्स से दीवारें बनाई गई है, कुछ दीवारें तो इंसान ने खुद ने अपने लिए बनाई है, वो कैसे भी शेप हो सकती है उसके समाज के हिसाब से उसकी परिस्थिति के हिसाब से, और कुछ चीजें समाज ने बनाई है, कुछ समाजों के अंदर लेट से हाँ जैसे आपने सिगरेट लिकर या कोई मैरिज का फॉर्म रिलेटेड रिलीजियस
ट्रेंड कि मेल ऐसा बिहेव करना चाहिए, मेल को ऐसे कपड़े पहनने चाहिए, फीमेल को ऐसे पहनना चाहिए, फीमेल को ऐसे बिहेवियर करना चाहिए, लाइफ रिलेटेड डिसीजंस की ऐसे पॉलीगैमी कई धर्मों में कई जगहों पर अलाउड है, किसी धर्म में, किसी जाति में, किसी स्टेट्स में नहीं है। एंथ्रोपोलॉजी की डिटेल में अगर आप जाए तो ऑस्ट्रेलिया के कुछ ट्राइब्स के अंदर ये भी चीज है कि वहां पे इनफर्टिलिटी इश्यू है, तो वहां के समाज की संरचना अलग तरीके से हुई है। वहां पे कुछ चीजें जो हम यहाँ पे इंडियन कॉन्टेक्स्ट में जिस चीज को लीगल या इलीगल मानते हैं, मॉरल इमोरल के फॉर्म में मान सकते हैं, वो फ्रेमवर्क्स वहां पे एप्लीकेबल है। तो अलग अलग सभ्यताओं के हिसाब से अलग अलग जगहों पे, किसी जगह पे नॉनवेज खाना, वेजिटेरियन खाना, फूड स्टाइल से, यहां से सारी चीजें फ्रेमवर्क्स आती है, राइट। दीज आर ऑल, यहाँ पे अब एथिक्स, मॉरल्स और वैल्यूज की बात हो रही है। यहां से आपको हिंट मिल रहा होगा वैल्यूज क्या है, एथिक्स क्या है, मॉरल्स क्या है। डेफिनेशंस आज का आपका होमवर्क है, थोड़ा एक्सप्लोर कीजिएगा। मैंने आपको हिंट दे दिया इमेजेस के थ्रू, राइट। अभी सेकंड इनपुट आती है, यहाँ पे तीन छोटी स्टोरीज है, मैं फास्ट इसको रिकैप करूंगा। ये स्टोरी ऑफ महादेवा, महादेवा एक 5 साल का बच्चा था, ये महादेवा एक 5 साल का बच्चा था जिसकी मदर के साथ है वो बेंगलुरु या हैदराबाद साउथ में किसी शहर में। ये फोटो शायद आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे अब्दुल कलाम जी के साथ में, फॉर्मर प्रेसिडेंट के साथ में। ये 5 साल का बच्चा था जब ये अपनी मदर के साथ में किसी हॉस्पिटल में के आसपास में एक गांव से रहे थे और इनकी मदर वहां पे एक्सपायर हो गई, शी वॉज अ लेबर देयर। और वो 5 साल के बच्चे को पता नहीं है फिजिकल बॉडी, जीवन मरण क्या होता है, कुछ नहीं, राइट। और वहीं पे उस हॉस्पिटल के छोटू के अंदर इसका ये बड़ा हुआ धीरे धीरे। और बड़ा होने के बाद में जब इसको याद आया, एक बार फुल एडोलेसेंस में आने के बाद में एक बार म्यूनिसिपलिटी की तरफ से एक लावारिस डेड बॉडी आई वहां पे, तो इस इंसान ने देखा कि ये डेड बॉडी, और कोई उसको क्रिमेट करने के लिए नहीं था वहां पे, कि उसको खड्डा खोद के डालने के लिए कोई, क्योंकि लावारिस लाश है म्यूनिसिपलिटी लेके आई है। ये उस हॉस्पिटल के आसपास ही पला बड़ा था, 5 साल की उम्र में इसने अपनी मादर को खो दिया था। अब इस आदमी ने वो काम स्टार्ट कर दिया, इसने कहा कि ही विल डू दैट लास्ट राइट्स। और उसके बाद में उस इंसान ने इसको ही अपना धर्म बना लिया, इसी को अपनी ड्यूटी बना लिया, इसी को अपना प्रोफेशन बना लिया, और इसी में इसने अपने प्रोफेशनल एथिक्स की हाईएस्ट लिमिट के आप देख सकते हैं यहाँ पे, इनको अप्रिशिएट किया गया फॉर्मर प्रेसिडेंट एपीजे से। ये जो भी म्यूनिसिपलिटी की तरफ से जो भी अनक्लेम्ड बॉडीज आती हैं, उन अनक्लेम्ड बॉडीज को फुल रेस्पेक्ट के साथ में, जो रेस्पेक्ट ये सोचता था कि इसकी मदर को मिलना चाहिए थे, फुल गार्लैंड के साथ में अपने पैसों से ये अपने प्रोफेशनल एथिक्स के निर्वहन कर रहा है। सेकंड केस, एक और स्टोरी, डॉक्टर राउत, डॉक्टर्स को तो भगवान कहते हैं, ये डॉक्टर राउत 2008 फरवरी गार्डियन नेपाल के आसपास में, नेपाल के बॉर्डर के आसपास इस डॉक्टर को पकड़ा गया था दिन दहाड़े, और वो भी छुप के निकलने की कोशिश कर रहे थे फॉरेन में। ये डॉक्टर बहुत बड़ा किडनी और आर्टिफिशियल मतलब ह्यूमन ऑर्गन्स का रैकेट, इंटरनेशनल रैकेट, उसके बहुत बड़े नोडल पर्सन थे जो बॉम्बे में अलग अलग शहरों में अलग अलग, कहीं पे संजय संतोष राउत, कहीं पे अमित कुमार। अगेन वर्क एथिक्स रिलेटेड, अभी हम वर्क एथिक्स, प्रॉपर मॉरल, सही गलत, सही, अभी हम लीगल इलीगल तक की बात में नहीं गए, अभी तक हम मॉरल, पर्सनल मॉरल। एक तरफ एक इंसान है जिसने खड्डे खोद के सबसे जिसको निम्न दर्जे का काम माना जाता है, उस काम के अंदर हाईएस्ट प्रोफेशनल एथिक्स का एक इनपुट लेके आया है। ये यहाँ पे एक हाईएस्ट प्रोफेशन जो डॉक्टर्स का फील्ड है, जिसको भगवान का रूप माना जाता है, उसके फील्ड में एक यूनिक एंगल लेके आए हैं। और यहाँ पे एक थर्ड एग्जाम्पल है संजीव नंदा केस, इन पे मूवी वगैरह भी बनी है, आप लोगों ने देखा भी होगा कहीं, अगर आप एक्सप्लोर करें। संजीव नंदा केस फेमस केस था, जिसके अंदर एक वॉर्टन बिजनेस स्कूल, हार्वर्ड वॉर्टन फेमस स्कूल है, और इनके फादर नेवी के चीफ, मतलब ये बहुत एलीट फैमिली से आते थे संजीव नंदा। रात में शराब के नशे में गाड़ी से पुलिस के जो घुमटी होती है उसको क्रैश कर दिया, कुछ लोग 2 या 3 लोग खत्म हो गए। डिटेल्स आप देख सकते हैं वापस एक्सप्लोर करके। बीएमडब्ल्यू हिट एंड रन केस था, काफी इंपॉर्टेंट बात थी। सुप्रीम कोर्ट के 2 बड़े लॉयर, एक इनकी साइड में एक इनके सामने, जो पैनल सीरियस पैनलिस्ट, सीरियस इन दोनों ये हाई प्रोफाइल लॉयर्स हैं जिनके सिटिंग प्राइम मिनिस्टर इनके क्लाइंट्स होते थे, आरके आनंद और आयु खान, एक सामने और एक इनके, दोनों मिलके इसको बचाने की कोशिश कर रहे। ये तो उस दिन शराब के नशे में था, ये तो शराब के नशे में था, और ये वॉर्टन पब्लिक स्कूल, ये वॉर्टन बिजनेस स्कूल का ग्रेजुएट है, इसका कोई इंटेंशनल नहीं था मर्डर से, लेकिन हाई स्पीड में नशे के धुत में क्रैश हो गया। बट यस, और इन बात तब लीक हुई
जब एक ही आई विटनेस जिसने टर्न स्विच करने से मना कर दिया, सुनील कुलकर्णी, इनकी और इनकी ऑडियो टेप्स रिलीज हुई, तब ये केस ओपन, तब ये केस लास्ट फाइनल तरीके से इसको सजा हुई। और ये कहने का मतलब मॉरल एथिक्स और वैल्यू जिनकी डेफिनेशन हम आज देखेंगे, एक्सप्लोर करेंगे, ये बहुत सेंसिटिव और बहुत ही कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स है। और इसीलिए हम बार बार हम धर्म को, बार बार हम स्क्रिप्चर्स को, बार बार हम फ्रेमवर्क को, बार बार हम सोसाइटी के अंदर इन चीज़ों को एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं, बार बार रिवाइज करने की कोशिश करते हैं। और वहीं से हमारा ये फ्रेमवर्क आता है कि क्यों हमें एंटरप्रेन्योरशिप के कॉन्टेक्स्ट में इनको पढ़ना चाहिए। एंटरप्रेन्योरशिप के कॉन्टेक्स्ट में इसको पढ़ना, लीगल और एथिकल के फ्रेमवर्क से इसको समझना और देखना, हर जगह पे डिफाइंड नहीं रहेगा स्टूडेंट्स, हर जगह पे डिफाइंड नहीं रहेगा कि क्या लीगल है क्या इलीगल है। यस, वो चीज़ आपको पता रहेगी कि यस ये लीगल, गवर्नमेंट ने नॉर्म बनाया है, ये लीगल के बाहर का कई ऐसी, और हम एक ऐसे डायनेमिक टाइम में यूज रह रहे हैं। डायनेमिक आप इस वर्ड पे फोकस कीजिएगा, वी आर लिविंग इन अ डायनेमिक एज, वी आर लिविंग इन अ डायनेमिक एज। अब इस डायनेमिक एज के बारे में थोड़ा सा समझते हैं, क्यों आप लोगों ने अभी, मैं ये आपसे 3 साल पहले 5 साल पहले आपसे मिलता और मैं बोलता कि डायनेमिक एज, धर्म और सही गलत, मॉरल एथिक्स वैल्यूज, आप शायद समझ पाते इतना एग्जाम्पल जो, लेकिन आज आप देख रहे हैं कि सच में एक छोटा सा वायरस, एक अचानक से कहीं से आया हुआ जो असली है, नकली है, आर्टिफिशियल है, ह्यूमन क्रिएटेड है, वो भी उस पर भी डिबेट हो रहा है और इंटरनेशनल गवर्नमेंट के अंदर यूनिक लेवल टेंशन क्रिएट हो रही है। लेकिन ये बिजनेस वर्ल्ड क्रैश हो गया, GDP मल्टीपल कंट्रीज की, और यहाँ पे ये नेगेटिव है या सही है, ये डिबेटेबल चीज है। यस, इट इज अ एज ऑफ डिस्ट्रप्शन, जो देख रहे हैं वो इसमें बहुत बहुत अच्छाइयां देख रहे हैं। यस, इसमें नेगेटिव चीजें भी हैं बहुत सारी, बहुत सारे अलग एलिमेंट में, पर इसमें पॉजिटिव चीजें भी हैं इस एज में। ये डिस्ट्रप्शन की एज है और डिबेट ज्यादा लंबा हो जाएगा, ज्यादा सेंसिटिव हो जाएगा, पर आज के हम टॉपिक में इसकी डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन हम ये समझ लेते हैं कि वी आर लिविंग इन डायनेमिक टाइम्स। यहाँ पे एथिक्स का मतलब लीगल का फ्रेमवर्क, इलीगल का फ्रेमवर्क, इन सब चीजों को समझने और देखने के लिए हमें मिथ बस्टिंग जरूरी है। और क्योंकि हमारी लाइव चैट्स पे हम ज्यादा कंज्यूमर फ्रॉड के लाइव चैट्स पे हम ज्यादा इंटरेक्टिव नहीं रख सकते इसको, बट एनीवे दैट इज प्रैक्टिकल लिमिटेशन, हम एक बार छोटी सी मिथ बस्टिंग कर लेते हैं ज्यादातर एंटरप्रेन्योर और एंटरप्रेन्योरशिप की कॉन्टेक्स्ट के अंदर, कि कैसे हमारी डेफिनेशंस को, अभी तक का हमने होमवर्क में सिर्फ 3 ही चीजें ली है, एथिक्स, मॉरल्स, वैल्यूज की डेफिनेशन को एक्सप्लोर करेंगे, लीगल के फ्रेमवर्क के अंदर सिंपल चीजों से लेके कॉम्प्लेक्स चीजों तक जाने का फ्रेमवर्क कैसे हो सकता है, क्योंकि सिंपल में भी काफी कॉम्प्लेक्सिटीज है, तो उसका फ्रेमवर्क कैसे बनाया जाएगा वो हम आगे देखेंगे स्टार्टअप के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन अभी एक इंपॉर्टेंट मिथ बस्टिंग कर लेते हैं जो कि हमें काफी चीजें समझा देगी। हम कुछ कीवर्ड्स अपने रफ पेज में, अपने मेंटल इमेज में लिखते हैं, आप लिखिए चैट बॉक्स में लिखिए या किसी में कुछ कीवर्ड्स जिनसे आप बता सकें कि दिस इज एन एंटरप्रेन्योर और दिस इज एन एंटरप्रेन्योरशिप। आपको स्टार्टअप की डेफिनेशन मैंने बता दी, कुछ कीवर्ड्स लिखिए जिससे आपको, आप जैसे डिफाइन करते हैं कि ये एंटरप्रेन्योर, मत एन एंटरप्रेन्योर इज समवन हु हैज एन आइडिया, लेट्स से हु क्रिएट जॉब, यस, और क्या हो सकता है थोड़ा सोचिए। यस, चैट में किसी ने लिखा, यस, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, वेरी गुड, और पार्टिसिपेट, यस, विजन, गुड गुड, क्रिएट जॉब, सॉल्व प्रॉब्लम, और हु इनोवेट्स, वेरी गुड, इनोवेटिव। चलिए मैं आपके लिए, यस, क्रिएटिविटी, वेरी गुड, मैं आपके लिए कुछ आगे लिख लेता हूँ, न्यू आइडिया, आइडेंटिफाई अपॉर्चुनिटी, वैल्यू, रिस्क टेकिंग, क्रिएटिंग जॉब्स, मनी, प्रॉफिट, न्यू वेंचर, बिजनेस, सेल्फ एम्प्लॉयड, ये सारे कुछ कुछ ट्रेड्स मिलते रहते हैं। लेकिन ध्यान देने की बात है, अगर हमने पिछले, यस, कुछ 5-4 और चैट लिखे बच्चों ने, यस, हु पुशेस माइंड टू डू समथिंग न्यू, वेरी गुड, स्टैंड अलोन बिजनेस, यस, गवर्नमेंट टेंडर, गुड, कुछ कीवर्ड्स आपके आ रहे हैं, पर ध्यान देने की बात है, इंपॉर्टेंट बात ध्यान, ये रिस्क एनालिसिस, इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये सारे काम स्मगलर भी करता है, वो भी नया आइडिया जनरेट करता है, वो भी अपने लिए एक आइडेंटिफाई अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफाई करता है, वो भी कुछ लेवल की रिस्क लेता है, वो भी कुछ जॉब क्रिएट करता है, वो भी मनी, प्रॉफिट,
जनरेट करता है, वो भी नए नए बार बार वेंचर लगाता रहता है, वो भी उस पर्टिकुलर बिजनेस में है, वो भी सेल्फ एम्प्लॉयड। ये कुछ चीजें, अगर हम इन चीजों को यस लीडरशिप अगेन वेरी गुड, वो भी अपनी छोटी टीम के लिए लीडरशिप, तो हमें हमें इसलिए इन चीजों को थोड़ा गहराई से समझना, यस एथिकली, यस अब अगेन वर्क एथिक्स, एथिक्स अब इसलिए यहाँ पे हमें समझने की जरूरत है एथिक्स है क्या, क्योंकि एक लॉयर जो अपने क्लाइंट को बचा रहा था वो अपने प्रोफेशनल एथिक्स में शायद हाईएस्ट चीज कर रहा था, वो जस्टिफाई कर रहा था अपने आप को कि मुझे मेरा धर्म ही है मेरे क्लाइंट को बचाना, राइट right? लेकिन क्या ये कहां, ये किस जगह पे जाके ये अचानक पार्ट ए से पार्ट बी की तरफ शिफ्ट हो गया कि नहीं सोसाइटी ने कहा नहीं हमको, या सोसाइटी ने कहा या उसने खुद ने कहा या उसका कॉन्शियस ने कहा या लीगल फ्रेमवर्क ने कहा, जो भी हम जब सोसाइटी की बात कर रहे हैं तो हमें इन चीजों को इसीलिए रिफाइन करना जरूरी है। आज हाँ, आज की क्लास में हम छोटा सेशन है एक घंटे का सेशन, इसमें लास्ट 15 मिनट हम इन चीजों को देखेंगे, इन चीजों को गहराई में अच्छे क्वेश्चंस के साथ में इनको एक्सप्लोर करना क्यों जरूरी है, क्योंकि बाकी चीजें तो ऑनलाइन वीडियोज पे अवेलेबल है, हमें इसके तुरंत बाद में स्विच करना है कैसे किस किस जगह पे, लेकिन अगर इनकी डेप्थ नहीं समझी हमने तो हम शायद इस दिशा में चले जाएंगे, हम एक बड़ा बलून बनाएंगे जो अल्टीमेटली शायद इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे ये आती है वैल्यू क्रिएशन की, कि वो इकोनॉमिक वैल्यू तो क्रिएट कर रहा है किसके लिए, खुद के लिए, लेकिन सोशल वैल्यू डिग्रेड कर रहा है पूरी सोसाइटी की। और यहाँ से हमको एक चीज और समझ में आती है कि हम इस डायनेमिक टाइम में है, यहाँ पे ये पेंडेमिक तो ठीक है, ये COVID-19 सिनेरियो है, अगर आप मेरे पास कुछ लिंक्स भी हैं और मैं शेयर करूंगा आपके साथ में बाद में, इसको मिनिमाइज नहीं करूंगा अदरवाइज, ये आप देख रहे हैं वर्ल्ड का पेंटागन, वर्ल्ड का एक देश को कितना बड़ा खतरा हो सकता है, किस देश किस चीज से, एक नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट कैसे हो सकती है पड़ोसी देश से किसी और चीज से, लेकिन समवेयर इन 2016 पेंटागन और भी कई दुनिया, पेंटागन आपको शायद मालूम होगा, यस राइट, आई होप इट इज अज्यूम दैट यू ऑल आर UGPG स्टूडेंट राइट, अमेरिका का साउथ ब्लॉक, जैसे इंडिया का साउथ ब्लॉक, इंडिया के डिफेंस रिलेटेड डिसीजन सारे साउथ ब्लॉक से आते हैं, वैसे ही अमेरिका का साउथ ब्लॉक पेंटागन, वर्ल्ड का सबसे स्ट्रांग मिलिट्री थिंक टैंक, स्ट्रेटेजिक थिंक टैंक एक वर्ल्ड पावर के लिए, उन्होंने डिक्लेयर किया, और उस सिर्फ अमेरिका के पेंटागन ने नहीं और भी मल्टीपल जगहों से डिक्लेयर किया गया कि पोकेमोन गो एक गेम था, उन्होंने पोकेमोन गो को एक नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट के रूप में प्रोजेक्ट किया, कहा कि ये पोकेमोन गो जो है एक गेम, जो एक आइडिया था, जो एक छोटा सा आइडिया था, हमने देखा 2016 में कि एक कंप्यूटर का गेम दुनिया में इतनी दहशत फैला सकता है कि देशों, एक देश नहीं मल्टीपल कंट्रीज की आर्मी मिलिट्री डिफेंस फ्रेमवर्क उसको एक स्ट्रेटेजिक थ्रेट के रूप में ट्रीट कर रही है, जैसे आज की तारीख में हम एक वायरस को देख रहे हैं जो कि एक बायोलॉजिकल वायरस है और उस टाइम एक कंप्यूटर रिलेटेड गेम था। तो अभी ये हमने जो वर्ड यूज किया था डायनेमिक टाइम, हम एक डायनेमिक टाइम में रह रहे हैं जहाँ पे मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज है, जहाँ पे इन चीजों का इंपॉर्टेंस एथिक्स लीगल कई जगह पे, लीगल और इलीगल की कुछ कंट्रीज में कुछ जगहों पे कुछ समय पे, आज हम बोल रहे हैं कि डिजिटल करेंसी अच्छी है या गलत है, लीगल है या इलीगल है, अब इस कॉन्टेक्स्ट में जब लॉज बनेंगे वो बात की बात है, पर असली ओवरऑल मार्केट के लिए वो एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी भी है और एक बड़ी रिस्क भी है। और ऐसे चैलेंजिंग टाइम में कुछ फ्रेमवर्क हमें समझने पड़ेंगे कि हमारे पास में मल्टीपल प्रेशर्स है, हम एक ऐसे फेज में जी रहे हैं, हम एक आप लोगों में से जो भी ये बोल रहे हैं कि हम एंटरप्रेन्योर बनना चाह रहे हैं, हमारे रिसेंटली बयान यस यस वेरी गुड यस, हम एंटरप्रेन्योर इसलिए बनना चाहते हैं, हमको बहुत सारा पैसा कमाना है, हमको सर व्हाट्स मोर इम्पोर्टेंट टू बिकम सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर हु विल डिसाइड द लिमिटेशन ऑफ बीइंग एथिकल बिजनेस, यस हम पर एथिकल बिजनेस बनने के लिए सर्वाइवल वाले बिजनेस बनने के लिए दोनों एक कॉम्प्लेक्स कॉन्टेक्स्ट है, और उसके लिए स्ट्रेटेजिक फ्रेमवर्क, लॉजिकल एनालिसिस और एक साइंटिफिक फ्रेमवर्क होना चाहिए, मेरा उसमें दिशा में जिसमें काम कर रहा हूँ मैं उसके बारे में भी थोड़ा हिंट दूंगा लास्ट के 5-10 मिनट में, पर अभी हम यहाँ पे ये समझे कि एक ऐसी स्टेज पे हमारी, हम जब मैं हम बोल रहा हूँ, हम आई एम रेफरिंग टू द एंटायर ग्लोबल पॉपुलेशन, पूरे वर्ल्ड की एक पॉपुलेशन, हमारे हम वी आर पीपल वी आर ओवर पॉपुलेटेड, ह्यूमन हिस्ट्री में इससे ज्यादा बड़ी पॉपुलेशन कभी नहीं हुई, प्रॉफिट के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने नेचर को एक ऐसे कोने पे लेके चले गए हैं जहाँ पे हम प्रॉफिट ओरिएंटेशन के लिए ऑब्सोलीट मॉडल्स को यूज करते जा रहे हैं, और प्लैनेट एक ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन में जा चुका है
जहां से कई चीजें इरिपेयरेबल फ्रेमवर्क पे जा सकती। अब ऐसे कॉम्प्लेक्स और चैलेंजिंग टाइम में नए नए सॉल्यूशंस लाना, वो एंटरप्रेन्योर का बहुत बड़ा रोल रहे, वो बहुत इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है और वहां पे अपॉर्चुनिटी भी है। और ये चीज हमने देखी है, आपने हमने रिसेंटली देखा है, ऐसे ऐसे स्टार्टअप्स, ऐसे ऐसे सॉल्यूशंस। गूगल आज इररिस्पेक्टिव ऑफ योर कंट्री, नेशनलिटी, एक आपकी प्रॉब्लम, आपको कभी भी कोई क्वेश्चन पूछा, आपका टीचर अच्छा है या नहीं, आपका क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे नहीं, आपको यूनिक चीज पे किसी भी समय डाउट है, आसपास का कोई इन्फॉर्म करने वाला नहीं है, कैसा भी फ्रेमवर्क हो, गूगल आपका सोल्यूशन दे देता है, राइट? ये एक टेक्नोलॉजी ने पॉसिबल किया और कुछ लोगों ने बनाया और ये वैल्यू क्रिएशन हो गया। इसमें कोई नेगेटिव अगर हम देखें, इसमें वैल्यू सोशल कैपिटल भी जनरेट हुआ, इकोनॉमिक कैपिटल भी जनरेट हुआ और काफी लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हुआ। हमारा तो अगर हम ये कहें तो हमारे लिए दे आर नॉट चार्जिंग, टिल नाउ दे आर नॉट चार्जिंग। अब इसमें भी एक डिबेटेबल एंगल है, मैं उसमें नहीं जाऊंगा, बट यस, जब हम ये कहते हैं कि हम चैलेंजिंग बैटलफील्ड वाले सिनेरियो में, तो एक चीज हमें समझ में आ जाती है और ये एक की टेकअवे है, मैं संजू से लेके आया हूँ, कि अगर आप अपने आप को जानते हैं और अगर अपने आप दुश्मन को जानते हैं, और यहाँ पे दुश्मन क्या है, हमारा ही इग्नोरेंस कि कैसे अप्रोच करें, मुझे लीगल नॉलेज नहीं है, मैं कैसे जाऊं, मुझे जीएसटी के बारे में नहीं पता है, मैं कैसे समझूं। यस, यूट्यूब में वीडियोस अवेलेबल है, लेकिन क्या मेरे फील्ड में मैं जो आइडिया कर रही हूँ या कर रहा हूँ उसमें जीएसटी एप्लीकेबल भी है या नहीं, क्या मैं जीएसटी के बारे में डिटेल में जाऊं और बाद में पता चले मेरे को जीएसटी और टिन नंबर लेने की जरूरत नहीं, मैं ऐसे भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मल्टीपल जगह पे ऐसे ही स्टार्ट कर सकती हूं या कर सकता हूं, राइट? सो नो योरसेल्फ एंड नो योर एनिमी, यू नीड नॉट फियर फॉर द रिजल्ट इन 1000 बैटल। आप स्टार्टअप हैं, आपको हजारों कॉम्पिटिशन, हजारों बैटल्स देखनी पड़ेगी और रोज का कॉम्पिटिशन है, तो अगर आपने अपने आप को देख लिया और अपने इग्नोरेंस, अपने एनिमी को देख लिया, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं। लेकिन अगर आपने सिर्फ अपने आप को ही देखा है और एनिमी को नहीं समझा है, तो बैलेंस रहेगी, डिफीट सक्सेस, डिफीट बैलेंस। लेकिन अगर आप ना अपने आप को समझा है, ना एनिमी को समझा है, ना आपको पता है कि स्टार्टअप किस लिए है, आइडिया किस लिए है, मेरा आइडिया है, कभी कभी ख्याल आता है दिमाग में, वैसे आइडिया को परस्यू कर रहे हैं और सीरियसनेस नहीं है, उसके पीछे रिसर्च फ्रेमवर्क नहीं है, आपको पता नहीं है कि मसल बिल्डिंग कैसे करनी है और आप एक ही मसल को बिल्ड किए जा रहे हैं, आप अपने शरीर को डैमेज कर रहे हैं, तो यहाँ पे एंटरप्रेन्योरशिप की एजुकेशन के अंदर एक बहुत बड़ा वैक्यूम है कि आपको साइंटिफिक एनालिसिस के साथ में, आप एक साइंटिफिक फ्रेमवर्क से, आप लोग यहाँ पे दीपक जी तो काफी इस फील्ड में टाइम से अच्छे फ्रेमवर्क बना रहे हैं, तो आप, मैं इस पे अभी मैं इस पर अभी बात नहीं करूंगा, बट यस, एक साइंटिफिक फ्रेमवर्क से जब हम इंक्यूबेशन सेंटर, इनके साथ में अपन बार बार इंटरेक्शंस करते हैं, देखते हैं, सेशंस में हम समझते हैं, अपन वैल्यू पावर पैक लेसन्स यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, वहां पर जब हम देखते हैं, देन वी गेट अ रिफाइनमेंट ऑफ आवर फ्रेमवर्क, राइट? अब मैं यहाँ से एक यहाँ पे छोटे से एक फ्रेमवर्क में जाता हूँ जहाँ से हम छोटा हम इसका एक ब्रीफ ब्रशअप कर लेते हैं कि ऑनलाइन फ्रेमवर्क्स में भी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रिलेटेड स्टार्टअप्स भी हैं, लीगल फ्रेमवर्क एक अनचार्टेड वो है, पर ब्रॉडली हमें इतना आइडिया होना चाहिए कि कंपनी अगर हमें रजिस्टर करवानी है तो रजिस्ट्रेशन के तरीके क्या क्या है, वो बिजनेस एंटिटी को कैसे इनकॉर्पोरेट कराना है, अगर करने की जरूरत है तो ऑनलाइन में स्टार्ट करना है उसका एक अलग फील्ड है। कंप्लायंसेज, यस, मल्टीपल टाइप ऑफ कंप्लायंसेज आर देयर, अगर आप किसी टाइप का आगे डिटेल में जाते हैं, लीगल आपको वेज रजिस्टर मेंटेन करना, अगर एप्लीकेबल है, आपके पास 10 से ज्यादा जरूरत है, आपको इंश्योरेंस, वर्कमैन इंश्योरेंस, आपको कोई पर्टिकुलर, आप किसी हजार्डियस केमिकल या यूनिक ड्रग से रिलेटेड बात कर रहे हैं, इसे मैं अपने एक एग्जाम्पल देता हूँ, आप लोगों में से काफी ने देखा होगा कि मेरी एक, हमारे एक स्टूडेंट है, मैंने अभी मेरी वीडियो दिख रही है, एक सेकंड में देखता हूँ, यस, ओके, मेरी वीडियो दिख रही है, दिस इज अ खादी टी शर्ट, राइट? दिस इज अ टी शर्ट मेड ऑफ खादी, और खादी से बहुत कम टी शर्ट बनती है, खादी का नॉर्मल कपड़ा जो रहता है इसमें स्ट्रेचेबिलिटी नहीं रहती है। एक स्टूडेंट है हमारी स्टार्टअप, उस पर काम कर रही है, वो खादी के अंदर टी शर्ट्स का एक बिजनेस के उस आइडिया पे फोकस कर रही है और उसके अंदर एक्सप्लोर कर रही है। अब वहाँ पे क्या क्या, जब स्पैंडिक्स या कोई इलास्टिक फाइबर अगर वो इंपोर्ट करा के लाते हैं और वो अगर इंट्रोड्यूस करते हैं तो खादी का पूरा एसेंस ही खत्म हो जाता है, तो खादी की डेफिनेशन क्या है, लीगल कंप्लायंस से रिलेटेड, आप किस फील्ड में हैं, आपके कंप्लायंसेस के नेचर,
वेरी हो जाएंगे। उन चीजों को समझने के लिए आपको कुछ फ्रेमवर्क समझना है कि किस क्या सच में किसी एक्सपर्ट कंसल्टेंट से जरूरत, और कंसल्टेंट आपको किस लेवल तक ले के जाएगा। यहाँ पे एक मैं आपके साथ लास्ट में टाइम अलाउ होगा तो मैं आपसे जयपुर रग्स वाली स्टोरी शेयर करूंगा कि इंसान को समझना, टीम बिल्डिंग करना, ये कुछ टूल्स हैं जो आपको जरूरत है। अदरवाइज अगर वो प्रॉफिटेबल आइडिया है और उसमें और कोई नहीं आ रहा है, ऐसा आपको लगता है कि बहुत प्रॉफिटेबल आइडिया है उसमें कोई नहीं आ रहा और आप पहले पहुंचे हैं, तो उसको टेस्टिंग करनी जरूरी है। नहीं तो राइट, आई होप मैं समझा पा रहा हूँ आपको कि अगर आप उसको टेस्टिंग, अगर वो सच में प्रॉफिटेबल होता तो ऑलरेडी कोई आ चुका होता बड़े वेंचर, और अगर सच में ओके एनीवेज आपको लग रहा है कि वो प्रॉफिटेबल है लेकिन कोई नहीं आ रहा है फला फला कारण से, तो अंदर नेविगेट करने के लिए आपको सही तरीका होना चाहिए। यू हैव टू हैव दैट एबिलिटी टू क्रिएट अ टीम। वहां से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इनपुट आते हैं कि कैसे आप उस चीज में आप अपनी स्ट्रैटेजी बनाएं कि आप अपना फ्रेमवर्क सुधारते रहे, आप इसके लीगल के कंप्लायंसेस के या लीगल की जो थिक डिटेल्स हैं, जैसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के आप अपना कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, ज्योग्राफिकल इंडिकेटर, जो भी अलग अलग सेगमेंट्स हैं, आपके ऊपर कोई एप्लीकेबल हो रहा है या नहीं, उससे रिलेटेड आपको कितना डिटेल है, कहाँ से आपको निकालना है, वो आना चाहिए। लास्ट के 10 मिनट में हम इन चीजों को एक्सप्लोर करेंगे। आपको ब्रांडिंग, प्रमोशन, आपको हर जगह पे साइबर फ्रॉड से लेके सभी जगह पे लीगल इंटरफेस रहेगा। मैं इसको अभी स्किप करता हूँ, हम ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे अगर ओके यस। तो अभी हम लास्ट के 10 मिनट बचे हैं, अभी हम थोड़ा क्वेश्चन आंसर्स पे फोकस कर लेते हैं। 13 मिनट्स, यस 30 मिनट्स आर देयर, सो वी विल फोकस ऑन। मैं आई होप यहाँ तक मैंने चीजें लीगल फ्रेमवर्क की बात करी है। एक और फाइनल इनपुट मैं शेयर कर लेता हूँ, देन वी विल फाइंड अप कि आपको एज अ स्टार्टअप आपको क्या क्या चीजें, जैसे यह होम जॉय अमेरिकन स्टार्टअप था लेकिन सिर्फ और सिर्फ लीगल सूट के कारण, ये थिक लीगल सूट में चला गया और इसके कारण इट वॉज डंप इन 2015। इसमें $40 million तो, और इसमें इन्वेस्टर्स जो इन्वेस्टर्स अट्रैक्ट किए थे उसमें गूगल भी थे, गूगल और जो फेमस पेपैल और ये नेम्स हैं, इन्होंने इनमें इन्वेस्ट किए था, और लगभग $64 million इन्होंने अलग अलग स्टेजेस में रेज किया फंड। इतना स्ट्रॉन्ग आइडिया, और इसके फंडामेंटल्स कुछ लेवल पे स्ट्रॉन्ग थे लेकिन सिर्फ और सिर्फ लीगल ओवरलुकिंग कह सकते हैं, इग्नोरेंस कह सकते हैं या कॉम्प्लेक्सिटी कह सकते हैं, लीगल का इतना बड़ा इम्पैक्ट हो सकता है। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में भी ब्लू गेप और भी काफी ग्रेवर्ड ऑफ स्टार्टअप इज फुल ऑफ सच एग्जांपल्स। तो हम एक मिनिमम कॉम्प्लेक्सिटी से मैक्सिमम कॉम्प्लेक्सिटी तक किसी भी दिशा में जाए, आज का इंपॉर्टेंट टेक अवे क्या लेते हैं लीगल के कॉन्टेक्स्ट में, कि सबसे पहले हम कुछ आदतें अच्छी बना लें। जैसे कि अगर हम प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बना रहे हैं, पार्टनरशिप बना रहे हैं, या हम सोल प्रोपराइटर खुद का ही बिजनेस बना रहे हैं, खुद के मैं सोल प्रोपराइटरशिप हूँ, ऑनलाइन में हम देख लेंगे इसको, मैं वेबसाइट का भी नाम दे दूंगा गवर्नमेंट की, जहां से अपन इन चीजों की डिटेल कैसे रजिस्टर करवाना है उन चीजों में चले जाएंगे। लेकिन कुछ एक इम्पॉर्टेंट फ्रेमवर्क बन जाता है कि मैं अपनी पर्सनल डिसिप्लिन के लिए मुझे लिखने की आदत है कि मैं कुछ चीजों को जॉट डाउन कर लेता हूँ। वैसे ही अगर मैं पार्टनरशिप या प्राइवेट लिमिटेड में हूँ तो आप अच्छे स्टार्टअप प्रैक्टिस के लिए आप याद रखिए कि आप अपने एग्रीमेंट्स को प्रॉपरली क्लियर डिमार्केशन, उसके अंदर सारी चीजों को वेल डिफाइंड करें ताकि फ्यूचर कॉम्प्लेक्सिटीज नहीं उभरे उसमें। ये एक इंपॉर्टेंट लीगल डिटरमिनेंट है, ये शुरू से ही आदत बना लें आप अपनी कुछ चीजों को फिल्टर, यस नो और कैसे, अगर कैसे होगा कॉम्प्लेक्सिटी आएगी तो। सेकेंड, आप अपनी लिमिट्स डिफाइन कर लें, और ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, लिमिट्स डिफाइन कर लें। आपको पता चलना चाहिए आपके गोल्स क्या है और गोल में किस दिशा तक जाना है। अगर आप अपने टीम में शुरू से बना रहे हैं तो कुछ कल्चर शुरू से बना लीजिए कि आप अपने एम्प्लॉयज को, आपने जो टीम हायर कर रहे हैं उनके अंदर नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट्स, मेरा एम्प्लॉई मेरे यहाँ के ट्रेड सीक्रेट्स, मेरे यहाँ की चीजें गेट इट डॉक्यूमेंटेड कि मेरे यहाँ की चीजें नॉन डिस्क्लोजर, यहाँ से किसी भी कॉम्पिटिटर को या किसी बाहर जगह पर डिस्क्लोज नहीं करेगा, और अगर करेगा तो ये लीगल मैं एग्रीमेंट के अंदर पहले से बांध के रख लेता हूँ, राइट। नॉन कॉम्पिटिटिव क्लॉज कि मेरा ही एम्प्लॉय मेरे ही सामने कॉम्पिटिशन बना के खड़ा हो जाए, राइट। तो इस टाइप की कुछ चीजें हैं जो शुरू से भी आप इनिशियल आप आइडिया स्टेज पे हैं तभी भी ले जा सकते हैं, और जैसे जैसे ग्रेजुअली आप, क्योंकि स्टार्टअप एक
एक्सप्लोरेशन प्रोसेस है। आप इनिशियली आप सोल प्रोपराइटरशिप में गए, अकेले नाम की कंपनी खड़ी करी, थोड़े दिन बाद में आप उसको पार्टनरशिप में ले जाते हैं, फिर थोड़े दिन बाद में आप उसको शायद प्राइवेट लिमिटेड बना दें, फिर उसका आईपीओ निकालें, उसको पब्लिक आईपीओ निकाल के पब्लिक इशू कर दें, वो स्टेजेस रहेंगे। लेकिन शुरू में अगर आप अच्छी फाउंडेशन रखेंगे, अच्छी प्रैक्टिस से, तो आप लॉन्ग टर्म माइलेज ले पाएंगे उससे, राइट। और फाइनली यहाँ पे एथिक्स मॉरल के फ्रेमवर्क के अंदर मैं आपको एक हिंट देता हूँ कि हमने वैल्यू प्रोपोजिशन पढ़ा होगा। आप लोगों ने, अगर आप लोग सेशंस इंक्यूबेशन सेंटर में काफ़ी होते होंगे, आप लोगों ने कहीं ना कहीं ये टर्म एक्सप्लोर करी होगी, तो वैल्यू प्रोपोजिशन में, वैल्यू कैनवस के अंदर हम वैल्यू पे फोकस करते हैं, और ये वैल्यू, ये इंटरप्रिटेशन यहाँ से हम मिला सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे, अब ये और लंबा टॉपिक हो जाएगा, बट यस, यहाँ पे जो वैल्यूज का फ्रेमवर्क है, हम कस्टमर के प्रस्पेक्टिव में देखते हैं कि क्या कस्टमर की कोई यूनिक प्रॉब्लम हम सॉल्व कर रहे हैं, क्या हम इसको यूनिक गेन दे रहे हैं, yes, क्या हम यूनिक गेन दे रहे हैं, हमारा प्रोडक्ट क्या ऑफर कर रहा है उसको, क्या हमारी ब्रांड के प्रोडक्ट लेने के बाद में, और इसमें मैं मल्टीपल एग्जाम्पल्स के साथ शेयर कर सकता हूँ कि आप छोटे एग्जाम्पल्स, छोटे सेगमेंट्स वाले आप देखते होंगे कि 100 रुपए में भी स्लीपर्स और पाँव में चप्पल शूज जो डालने के यूज कर लें, वो एक नॉर्मल सोल्यूशन है जो 100 रुपए से प्रोडक्ट अवेलेबल है। लेकिन जैसे जैसे आपको लगता है कि नहीं, मुझे 100 रुपए का ब्रांड नहीं चाहिए, मुझे एक यूनिक 1000, 2000, 3000, 4000 में मुझे फुटवेयर चाहिए, तो वो फुटवेयर आप देख रहे हैं, आपको उस प्रोडक्ट की डिजाइन में, उसके एसेंस में, उसके ब्रांड नेम में, वहां पे आपको वैल्यू क्रिएशन दिख रहा है। तो ये सारा वैल्यू प्रोपोजिशन हम इसके अंदर मेन इंग्रेडिएंट में यस वी आर ओपन फॉर द क्वेश्चंस एंड लास्ट 10 मिनट्स। थैंक यू सो मच रघुवीर सिंह सर, आपने वाकई एथिकल और लीगल और मॉरल में इतना आसानी से समझा दिया कि पीपीटी वॉज लाइक के अपने आप ही समझ में आता है। आई होप स्टूडेंट्स को बहुत अच्छा लग रहा होगा। नाउ आई वुड लुक, नाउ वी आर मूविंग फर्दर टू द क्वेश्चन आंसर सेशन। इफ एनीबडी हैज एनी क्वेश्चंस, प्लीज पुट इन द चैट बॉक्स। तो रघुवीर सर, व्हाट्सएप ग्रुप भी है और मुझे कुछ क्वेरीज ग्रुप पे आई हैं, तो वो शेयर कर लेता हूँ। जी जी। और एक क्वेरी है कि अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उनके लिए लॉ में कुछ चेंजेस किए हैं, जिस वजह एक ये चर्चा चल रही थी शायद ट्विटर बैन हो जाएगा, फेसबुक बैन हो जाएगा इंडिया में। जी। तो बच्चे की क्वेरी है कि अकॉर्डिंग टू लॉ ये एक एथिकल और लीगल बिजनेस जो पहले चल रहा है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वॉज ए लीगल एंटिटी, तभी इतने टाइम वो अलाउ की गई थी, अब अचानक लॉ बदल दिए जाते हैं और वो शायद थोड़ा अनएथिकल हो जाता है। ये बोला गया वो शायद अपना डेटा लीक कर रहे हैं या डेटा का मिसयूज कर रहे हैं, तो वो लॉ बाद में चेंज हुआ। तो इस कंडीशन में कंपनी को या स्टार्टअप को क्या करना चाहिए? शुरुआत तो एथिकल और लीगल वे में हुई थी, लेकिन बाद में लॉ बदल गया और हम अनएथिकल हो गए, तो उस कंडीशन में कहाँ जाना चाहिए, कहाँ अपील करना चाहिए और किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए? थैंक यू सर। देखिए, जब पहली बात तो एज अ स्टार्टअप हम हमेशा अपने सर्वाइवल पे फोकस करते हैं। जैसे मैंने गूगल की बात करते करते मैं बीच में रुक गया था कि गूगल ने वैल्यू क्रिएट करी, आज रात में भी जरूरत है किसी भी टीचर या कोई अवेलेबल नहीं है इन्फॉर्मेशन, लेकिन हम सर्च कर लेते हैं। लेकिन एक डॉक्यूमेंट्री है इनसाइड द माइंड ऑफ गूगल। आई होप मैं यहाँ से मेरी ये भी स्टार्ट हो सकती है ना यहाँ पे। ये एक डॉक्यूमेंट्री है, फेमस डॉक्यूमेंट्री, इनको आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ग्रेजुअली अभी विजिबल नहीं, अभी पीपीटी ही देख रहा है। ओके यस, जस्ट अ मिनट, आपको आई थिंक ये क्लोज करके और फिर वो शेयर करना पड़ेगा। स्क्रीन शेयर कैसे करें? अच्छा, पीपीटी ही अवेलेबल है। ओके, पीपीटी कर दीजिए और फिर वो ओके ओके अभी कहां से जाएंगे सर? ओके, नीचे जो ऑप्शन था स्क्रीन शेयर। ओके, स्क्रीन शेयर, राइट राइट राइट, स्क्रीन शेयर।
गूगल ओके यस शेयर राइट इनसाइड द माइंड थैंक यू सर थैंक यू इनसाइड द माइंड ऑफ गूगल अब ये इनसाइड द माइंड ऑफ गूगल 2014 की डॉक्यूमेंट्री हमें ये बताती है कि गूगल जो ग्रेजुअली हमारे साथ में धीरे धीरे हमको जो फ्री में ऑफर कर रहा है ग्रेजुअली हमारी प्राइवेसी में धीरे धीरे इंक्रोच करते जा रहा है और बहुत सेंसिटिव बात है। आने वाले टाइम में अगर आप अपने घर के कैमराज में सिक्योरिटी इंडस्ट्री में आपने प्रोफाइल में देखा था अगर आने वाले टाइम में अगर आपके घर के सिक्योरिटी कैमरा अगर आपके आने वाले टाइम में आपके पर्सनल मोबाइल और गैजेट के अंदर जो आपने स्मार्ट फीचर्स लगा के रखे हैं कि मैं इतनी दिन इतनी देर वॉक करता हूं मेरा स्लीप टाइम ये है मेरे हेल्थ रिलेटेड डेटा ये है आपका ये सारा डेटा कहीं पे जाता है और अगर वो कंपनी ऑर्गेनाइजेशन किसी और जगह पे देती है तो ये लीगल और एथिकल वाइब्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। ये इनके ऊपर कंपनीज के ऊपर गवर्नमेंट्स कितनी देर तक लगाम कस के रख सकती है और क्या ये गवर्नमेंट्स के हाथ में है या हाथ से निकल चुके हैं अभी ये एक बहुत ही सीरियस टॉपिक है और ये आने वाले टाइम में आप अगर देखें मैं जियो स्पेशल टेक्नोलॉजीज की अगर बात करूं हिंट दूं आपको कि चीजें आने वाले टाइम में और चैलेंजिंग होने वाली है। इस टाइप की डिबेट ये तो सिर्फ अभी गवर्नमेंट ने एक पर्टिकुलर गवर्नमेंट ने लेट से एक देश की गवर्नमेंट ने कुछ पॉलिटिकल रीजंस के कारण आपके ट्विटर और फेसबुक अकाउंट के ऊपर कुछ चैलेंज लगा लिया या किसी उस पे और आपका उसके ऊपर एड रेवेन्यू की एक स्ट्रीम्स लगा के रखी थी। आप एक स्टार्टअप है आप देखते हैं आपके एक ट्विटर पे ज्यादातर डाला रहा था या जो भी आपके एड रेवेन्यूज के लिए आप मल्टीपल स्ट्रीम्स रखे थे तो इस चीज पे अचानक चैलेंज आया और आपका वो स्ट्रीम बंद हो गई या आप ऑनलाइन दे रहे थे आपके ऑनलाइन वाले प्लेटफॉर्म रुक गए आप जम्मू कश्मीर में थे और इंटरनेट बंद हो गया। तो एज अ स्टार्टअप आप हमेशा याद रखिए एजाइल रहिए और इसीलिए हम बोल रहे थे डायनेमिक टाइम्स में है अपने आप को एक बोट में डाल के नहीं रखें आप अपने फंडामेंटल्स क्लियर रखें। आप जब जितना ज्यादा फंडामेंटल स्ट्रांग रखेंगे आपके पास में अपॉर्चुनिटी रहेगी बड़ा माइलेज लेने की। थोड़ा सा हिंट और दे देता हूं कि ये जो अभी वायरस से हम सबकी आंखें खुल गई है उससे पहले मैंने पोकेमोन गो यस पोकेमोन गो की बात करते हैं नेशनल ये आप देखेंगे तो पोकेमोन गो फ्लैग्ड बाय CIA। अब यहां पे ये सारे डिबेट्स इशू हो जाते हैं और यहीं पे स्टार्ट आप जब एज अ स्टार्टअप की बात करें तो आप याद रखिए कि इसमें अमेरिका को दोष दे देना चाइना को दोष दे देना अपने देश की फला गवर्नमेंट को दोष दे देना ये वाली बातें इंपॉर्टेंट नहीं। यहाँ पे ये बात है आप कितना वैल्यू बेस्ड वाला ऑर्गेनाइजेशन बना रहे हैं और शुरुआत में ही वैल्यू बेस्ड डालेंगे तो मेरे पास में एक बहुत ही क्लासिक एग्जाम्पल आता है एप्पल का एप्पल वर्सेस CIA आपके एक फेमस केस आया था कि एक टेररिस्ट था मिडल ईस्ट का जिसको अचानक जिसकी डेड बॉडी पाई गई और उसका मोबाइल फोन जो उसका आईफोन था उसको रिकवर किया गया और क्योंकि वो टेररिस्ट था तो फेडरल एजेंसी शायद FBI या CIA वो एप्पल से मांगने लगी डेटा कि इसको फोन को डिकोड करके हमें डेटा चाहिए क्योंकि ये टेररिस्ट है। अब एप्पल ने अपनी पब्लिक पॉलिसी में साफ डिक्लेयर करके रखा है कि मैंने अपनी जो पॉलिसीज है उसमें साफ कहा है कि मेरा जो फोन खरीदेंगे इस फोन की जो अंदर की जो डिटेल्स है या तो उस ओनर को दी जाएगी या उस ओनर ने जिसको ऑथराइज करके दिया है उसको दी जाए उसके अलावा किसी को नहीं देंगे। ये हमने नॉन डिस्क्लेमर में डाल के रखा है। अभी ये एक स्ट्रॉन्ग अब इस लेवल तक स्ट्रॉन्ग वर्क एथिक्स से रिलेटेड स्ट्रॉन्ग बनाने के एविडेंसेस एप्पल को स्ट्रॉन्ग बनाने के एविडेंसेस कि आप फेडरल एजेंसी से भी लड़े लॉ सूट में गए ये एक लॉ सूट में गए इसके एविडेंसेस यहाँ पे हमको एक और जगह मिलते हैं। ये शायद बुक आप देख पा रहे हैं 10 बेस्ट केसेस हार्वर्ड यस HBR 10 मस्ट रीड हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू के 10 बेस्ट केसेस इसमें लास्ट आर्टिकल आता है फाउंडर्स डिलेमा द फाउंडर्स डिलेमा मैं यहाँ पे निकालता हूँ गूगल में हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू का एक क्लासिक हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू में हमेशा अच्छे आर्टिकल्स ही आते हैं और उनमें से स्टार्टअप और एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड जो बुक है ना उसके अंदर 10 बेस्ट केसेस डाले हैं वर्ल्ड के उनमें एक बेस्ट केस डाला है फाउंडर्स की डिलेमा। तो शुरुआत में ही आप जब फाउंडर हैं और इसमें एप्पल का केस ही साइट किया है
कि आप अगर फाउंडर हैं अपने स्टार्टअप के, तो शुरुआत में ही कुछ वर्क एथिक्स ऐसी डालिए, कुछ शुरुआत में ही लॉजिकल चीजें डालिए जो कि आपको पता चले। और आपको याद रहेगा, आपको पता होगा कि फाउंडर स्टीव जॉब्स को एक बार एप्पल ने एथिक्स वर्क एथिक्स उसने ऐसी बना के रखी थी कि एक बार फाउंडर ही उसके मेन प्रिंसिपल से अपोजिट होने लगे तो एप्पल ने अपने सीईओ को हटा दिया था, राइट? तो आप अपनी फ्रेमवर्क कैसे बनाते हैं शुरुआत से ही, ये चीजें ध्यान रखिए। गवर्नमेंट्स आएंगी जाएंगी, रेगुलेशंस आएंगे जाएंगे, प्लेटफॉर्म्स आएंगे जाएंगे। आप अगर वैल्यूज का फ्रेमवर्क आपने क्लियर करके रखा है तो कस्टमर आपको नहीं जाने देगा, और कस्टमर्स ने अगर आपको पकड़ के रखा है तो कोई कोई ताकत नहीं है हटा सके आपको। आई होप आई आंसर्ड दिस क्वेश्चन। Sir, Deepak sir, there are two questions in the chat box. One is that profits in legal and ethical things are much less than in illegal and unethical things. yes. As per United Nations के जो statistics है उसके हिसाब से human trafficking एक बहुत बड़ा business है। तो क्या हम human trafficking शुरू कर दें? अगर एक doctor इलाज करने की जगह आपकी kidney निकाल के अमेरिका बेचना शुरू कर दे तो हो सकता है वो डॉक्टर के लिए प्रॉफिटेबल बिजनेस हो, लेकिन वो कंट्री में कितना बड़ा डिजास्टर डालेगा, ये हर हमेशा रहेगा ये, और ये डिबेट हमेशा से ही रहा है। और इसके लिए आप अगर इंटरेस्ट है, मैंने वैसे स्लाइड में उसमें आगे नहीं गया, एक फेमस केस है माइकल सैंडल। एक फेमस केस है, इसकी यूट्यूब में वीडियो भी मिल जाएगी। अब जैम पैक्ड ऑडियंस के साथ में बीच में ये केस शेयर करते हैं कि क्या ज्यादा लोगों के भले के लिए कम लोगों के साथ में कुछ भी किया जा सकता है। और इस डिबेट को पूरा, ये 3 घंटे का लेक्चर है, इसी भी डिस्कस किया है कि क्यों हमें बार बार एथिक्स को, क्यों हमें बार बार धर्म को अलग अलग जगह पे बार बार इटरेट करने की जरूरत पड़ती है। ये देखिएगा, आप लोगों को और चीजें गहरी होंगी। और इससे मेरा, मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूँ कि इससे जब भी क्लास में इस डिबेट को डिस्कस किया है क्लास में, इवन जब मेरी वीडियो दूसरे टीचर ने भी यूज करी तो उसके बाद में एक बहुत ही भयंकर, मतलब फॉर अगेंस्ट वाली बात आ जाती है। आप ये वीडियो देखिए, आपको पता चल जाएगा। डेफिनेटली इलीगल बिजनेस, जो भी प्रोहिबिशन होगा, प्रोहिबिशन के ऊपर फायदे रहेंगे, लेकिन आपको देखना है कि आपको कैसा है, क्योंकि ये सस्टेन होते नहीं है। यस सर, नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ टू आइडेंटिफाई फ्यूचर लीगल प्रॉब्लम्स व्हिच मे अराइज ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ बिजनेस। ओके, सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात है, आप ह्यूमन विजडम डेवलप कर लीजिए। आपको नहीं पता, आपका लॉयर ही क्या पता फ्यूचर लीगल प्रॉब्लम डेवलप करा रहा है, आपका सीए ही डेवलप करा रहा है, क्योंकि उसको लग रहा है कि ये बिजनेस अगर थोड़ा वीक हो गया तो मैं इसको सस्ते दामों में खरीद लूंगा। ह्यूमन विजडम डेवलप करना शुरू कर दीजिए। आप सीए नहीं बन सकते, लेकिन एक ट्रस्टेड सीए रख सकते हैं, और एक ऐसा ट्रस्टेड सीए जो कुछ भी हो आपके लिए आधी रात को तैयार हो। मैंने ये क्वेश्चन, ये इसी थोड़े फ्रेम के साथ में, ये जयपुर रक्स के चीफ है ना, क्या नाम है, चौधरी, जेके चौधरी, इनसे ये 2 बार क्वेश्चन पूछा है। मैंने कहा सर आप अनपढ़ आदमी हो, कम पढ़े लिखे हो आदमी हो, अपने अपने बच्चों को हार्वर्ड स्टैनफोर्ड भेजा हुआ है, ऐसा क्या है, आप इंसानों को कैसे समझते हो? और ये क्वेश्चन मैंने 2 मीटिंग्स में पूछा अलग अलग, हर बार मैं, अभी भी 3री बार मिलूंगा तो मैं यही क्वेश्चन पूछूंगा, और मुझे अलग बार, हर बार नया जवाब मिलता है। और यस, आंसर वर्ड्स अलग होते हैं, तरीके अलग होते हैं, इंटीमेसी अलग लेवल की बनती है दोनों के, दोस्ती या समझने की बात, पर बात यही आती है कि रघुवीर जी इंसान को परखना आज भी समझ रहे हैं। इंसान कैसा डायनेमिक हो जाएगा, परिवार का बच्चा कैसे बड़ा होके कैसे होगा, ये एक लगातार वाली प्रक्रिया है। तो आप फ्यूचर कॉम्प्लेक्सिटीज को कैसे डेवलप करें, हाँ थोड़ा थोड़ा लीगल आपको एक्सपीरियंस, आपके फेलियर आपको सबसे अच्छा पार्ट पढ़ाएंगे। अगर आपने गलत आदमी पे भी ट्रस्ट किया है, फ्यूचर लीगल, एक लीगल सूट हो गई कोई दिक्कत नहीं, बचना आना चाहिए, सर्वाइव करना आना चाहिए। और स्टार्टअप की जर्नी में हर जगह से प्रेशर्स आएंगे, आपको सर्वाइव होना है। एक चीज मैं फाइनली शेयर करूं, अगर आप लोग अलाउ करें तो, स्टॉप शेयरिंग, न्यू शेयर, और यस मैं अपना एक जस्ट मिनट, सॉरी
यस नो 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 यस यस हम अपने फ्रेमवर्क को एक एक मैं फाइनल कोट के साथ टेक अवे वही सभी बच्चों को देना चाहूंगा कि देखिए बच्चों यस आई होप मेरी ये पीपीटी दिख रही है आपको पीपीटी दिख पा रही है आपको नो सर नहीं गूगल का ही ओके न्यू शेयर ओके गूगल पे शो स्टॉप न्यू शेयर दीपक जी पावर पॉइंट अभी अभी आ रही होगी अभी शेयर हो रही है यस सर हम फिजिकल मसल्स के लिए हमको पता है कि कौन से मसल को बिल्ड करने के लिए किसके कितने रिपीटेशन करने हैं कैसे करने हैं कितने दिन में करने हैं हम उसमें बहुत फोकस करते हैं डाइट पे फोकस करते हैं लेकिन एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी में अभी से याद रखिए आपके पास में कुछ एक्सरसाइजेस होनी चाहिए जिस और ये फेलियर्स के भरोसे नहीं बैठे कुछ एक्सरसाइजेस रखें मैं उस पर ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा पर यस ऐसी एक्सरसाइजेस हैं आप साइंटिफिक बने जिससे कि आप अपने बैटिंग एवरेज इंप्रूव कर पाएंगे राइट इज इट एथिकल क्वेश्चन एंड आई थिंक इट्स विल बी द लास्ट क्वेश्चन इज इट एथिकल टू यूज द फॉरेन प्रोडक्ट्स इन आवर कंट्री इसका संध्या आप ही बताएं जवाब दीजिए कौन कौन से प्रोडक्ट्स को आप टेक अवे मतलब छोड़ सकती हैं आज के टाइम में और कौन कौन से प्रोडक्ट अपने यहाँ से दूसरे देश को नहीं भेजेंगे हम अपने यहाँ के कंट्री के सारे प्रोडक्ट्स क्योंकि ये हमारा देश है ये हमने ज्योग्राफी बनाई है ईश्वर एक है जिसको हम मानते हैं जिसने ऊपर हिमालय बना दिया नीचे समुद्र बना दिया और इस साइड में हमको ज्योग्राफी के लिए डिमार्केट कर दिया और उसको उन्हें बोला कि आप इधर जन्म लो अगर थोड़ा सा लेफ्ट राइट हो जाते तो हम दूसरे कंट्री में जन्म लेते और यहाँ के प्रोडक्ट हम दूसरे देश को नहीं देंगे और दूसरे के प्रोडक्ट को हम आने नहीं देंगे और हम उसको बोलेंगे एथिकल तो इस सवाल का बताएं जवाब कैसे क्या सर्वाइव कर पाएंगे इसे ऐसे फेस में आज के टाइम में इंटीग्रेटेड इकोनॉमी 1000 साल पहले कोशिश करी थी इंडिया ने और दुनिया के सब सुपर पावर्स ने बाद में क्या हुआ 1000 साल पहले बार बार कोशिशें हुई है द राइज एंड फॉल ऑफ पावर्स पढ़िएगा कैसे वर्ल्ड में हिस्टोरिकली कैसे बड़े बड़े पावर्स बढ़े और कैसे वो मिट्टी में मिल गए साइंटिफिकली सभी सभी फील्ड में मारा महारत पहुंचने के बाद भी If any dear doctor mock drill in hospital to remove oxygen for 5 minutes and 22 patients were died in this mock drill, hospital seized. But doctor, कौन सी punishment मिलेगी? Agra Paras Hospital की news April month. ये तो कोई जज बता सकता है जज को कितनी bribe मिली है? वो decide करेगा doctor. True sir. Right. True. So ये तो framework निकल जाएगा. Yes yes yeah. True. So now moving further, thank you so much. Now we are done with our question answer session. And now yes. I request Dr. Deepak sir to please give a formal vote of thanks. Yeah, thank you, Naish. Over to you, sir. Yeah, thank you. Oh, thank you, Raghuveer sir, for the wonderful session. मतलब इतने ऐसे शब्दों में शायद मुझे भी नहीं पता था ये क्या होता है moral, ethics और legal. मतलब हम टेक्निकल और बुकिश लैंग्वेज यूज करते हैं हमेशा और वो ही पता होता है माइंड में भी वही चलता रहता है अच्छा लीगल बात हो रही तो फिर ये हो जाएगा कॉपीराइट होता है पेटेंट होता है ये टेक्निकल वर्ड यूज होते हैं और आपने जो तीन कहानियां बताई आज उन तीनों कहानियों में तीनों चीज़ें बहुत क्लियर हो गई और कहानियां जैसा कि बोला जाता है कि बच्चों को जल्दी याद हो जाती है और हमें भी याद हो जाती है तो वो एक बहुत अच्छा फॉर्मेट और फॉर्म आपने आज दे दिया है तो ट्राई करेंगे आई थिंक हम लोग भी क्योंकि हम भी इंटरेक्शन करते रहते हैं बच्चों से तो कहानियां ज्यादा ज्यादा आती रहे उनको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी थैंक यू फॉर गिविंग अ न्यू डायरेक्शन टू द एंटायर फैकल्टी फ्रेटर्निटी ऑल्सो क्योंकि ये हमारे लिए भी एक लर्निंग थी लीगल को तरीके देखा जाता है और एंटरप्रेन्योरशिप जो मैं हमेशा बोलता था कि यार एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब होता है प्रॉफिट बनाना लेकिन आज आपने आपको लीगल ज्योग्राफी बता दिया प्रॉफिट वो भी बनाता है जो इनलीगल काम कर रहा है तो फिर वो एंटरप्रेन्योर नहीं हुआ ना वो क्रिमिनल हो गया तो ये एक बहुत अच्छी चीज थी जो मेरे लिए आज नया था थैंक यू आपने इतना टाइम निकाला हमारा इनविटेशन एक्सेप्ट किया और मैं उम्मीद करता हूँ बहुत जल्दी हम आपको दोबारा बुलाएंगे और जब भी ये फिजिकल चैलेंज चालू होते हैं
इट वुड बी अवर प्लेजर टू इनवाइट यू एट अवर यूनिवर्सिटी, आप आइए बच्चों, इंटरेक्ट कीजिए और कुछ आपके फिजिकली वर्कशॉप या बूट कैंप के फॉर्म में हम शेड्यूल करना चाहेंगे. और थैंक यू, एंड आई वुड ऑल्सो लाइक टू थैंक ऑल अवर कमेटी, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी एंड IIT टीम मेंबर और हमारे स्टूडेंट जो आज 11 बजे अवेलेबल हो गए. जनरली ये 12 बजे बाद ही आते हैं और वो टॉपिक इतना अच्छा था यार ये जल्दी आ गए थोड़ा. और कुछ बच्चों के एग्जाम भी चालू हो रहे हैं तो वो अपनी प्रिपरेशन में है क्योंकि 15 तारीख उन एग्जाम चालू हो रहे हैं, बट उसके बाद भी वो आज आ गए हैं तो दे इज वेरी गुड टू से. और थैंक यू एवरी वन, एंड थैंक यू सो मच सर. आई होप ये आपके लिए यूजफुल हो. अगर आपका जो भी फीडबैक हो तो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप और HOD को भी दे सकते हैं जो हम बाद में रघुवीर शेयर कर लेंगे. थैंक यू. Thank you so much, sir. Thank you, Raghubir, sir. Thank you so much. Thank you, Deepak, sir. Thank you, Kiran, ma'am, Gupta, ma'am, and all the panelists and all the students. Thank you so much. Thank you so much. Shall we sign off? Sign off now? Yeah. Yes. Okay.